नमस्कार जी, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल। आज पूरे आप सभी को रिपब्लिक डे 26 जनवरी की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। एक छोटा सा अपना पर्सनल मैटर शेयर करना चाहता हूँ। मैं लंबे टाइम से नज़ला जुकाम से पीड़ित था, पिछले करीबन 20 सालों से। 20 साल से नॉस के लिए लेफ्ट वाला एनी टाइम बंद रहता था। सर्दी तो छोड़ो, गर्मियों में भी नाक में से पानी बहना, नाक बंद रहना, छींकें आना, सुबह सुबह रेगुलर ये मतलब एक पजलनेस रहती थी। फिर एक फेसबुक पेज पे अस्त केसरी के बारे में मैंने देखा था। पहले तो विश्वास नहीं हुआ, मैंने कहा बहुत सारी फ्रॉड कंपनीज होती है, ऐड करती है, पैसे कमाती है, वापस गायब हो जाती है। फिर भी मैंने कहा चलो यार एक बोतल लेके देखते हैं, शायद हो सकता है। कई बार अंतिम चाबी से ताला खुल जाता है, तो हो सकता है ये भी ट्राई कर लेते हैं। सिंगल बोतल मंगाई थी मैंने अस्त केसरी की। 4 दिन में 50% रिलीफ, एक सप्ताह में 100% रिलीफ। बिलीव नहीं हुआ कि एक इतनी सी देसी दवाई और इतना फर्स्ट क्लास जो मैंने एलोपैथिक, होम्योपैथिक, आयुर्वेद काफ़ी सारी दवाइयाँ खाई, किसी से रिलीफ नहीं मिला। अभी रिसेंटली मैंने इसको फ़ायदा देखते हुए भी बल्क में 4 बोतल से एक साथ मंगवाई है। चारों बोतल रिसेंट अभी मैंने रिसीव की है। इसमें 2 अपने फ्रेंड को दूंगा, एक मेरे फादर साहब लेते हैं। ही इज़ एटलीस्ट 75 year old। ही इज़ आल्सो क्वाइट वेल, तो उनको भी फायदा है। तो दोस्तों मैं एक सलाह दूंगा, अगर आप भी कोई नज़ला, जुकाम, डस्टिक एलर्जी, छींके, नाक में पानी आना, नाक बंद होना, डॉक्टर ने बोला था कि आपके हड्डी बढ़ रही है, मांस बढ़ रहा है, ऑपरेट करना पड़ेगा, लेकिन ये लेने के बाद एकदम नाक फर्स्ट क्लास। योग प्राणायाम कर सकते हो, मैं भी करता हूँ, मुझे बहुत शौक था लेकिन इसकी वजह से नहीं कर पाता था। बहुत अच्छी चीज़ है और मैं इसका कोई प्रचारक नहीं हूँ, नहीं मुझे कोई पैसे मिल रहे, मैंने खुद ने ली है। मैं अनुभव आई हैव बेस्ट एक्सपीरियंस, इस वजह से मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। अगर आप भी इससे रिलेटेड से कोई भी समस्या से पीड़ित है, आराम से आप लीजिए। सिंगल बोतल में आपको 101% रिलीफ मिलेगा। वो गारंटी नहीं ले रहे, मैं भी नहीं ले रहा हूँ, आप लोग आप भी गारंटी लेना शुरू कर दोगे। बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत अल्टीमेट चीज़ है। रेगुलर आप लीजिए, बहुत फायदा मिलेगा, स्पेशली रिलेटेड टू नॉस्ट्रिल। बिल्कुल लीजिएगा आप। और जो भी इससे रिलेटेड है, पीड़ित हैं, आप लीजिए। एक बोतल में 100% फायदा मिलने वाला है। हजारों रुपए खर्च कर दिए, एक 600 रुपए की दवाई ने मेरे बहुत फायदा कर दिया, जितने मैं आज तक नहीं कर पाया था। तो दोस्तों बिल्कुल मेरा सबसे बेस्ट ऑफ लक, आराम से लीजिए। ये लोगे आपको 101% रिलीफ मिलेगी। थैंक यू।